क्या आप जानते हैं भारत का सबसे शक्तिशाली और लग्जरी ट्रक कौन सा है? और तो और भारत में अमेरिका की तरह लंबी नाक वाले ये ट्रक क्यों नहीं चलाए जाते? चलिए जानते हैं। दोस्तों, अमेरिका में चलने वाले ज्यादातर ट्रक भारतीय ट्रकों से बड़े होते हैं और इन ट्रक के आगे एक लंबी सी नाक भी लगी होती है। वहीं भारत के ट्रकों में कोई नाक नहीं लगी होती, जिससे भारत की छोटी गलियों से भी निकल जाते हैं। और अगर भारतीय सड़क पर अमेरिकन ट्रक को चलाया जाए तो ये ऐसे रास्ते पर चल ही नहीं पाएगा। वहीं भारत के सबसे महंगे ट्रक की प्राइस 70 से 80 लाख रुपए तक होती है, लेकिन अमेरिका के इन ट्रक की प्राइस 2 करोड़ रुपए से शुरू होती है, जिनको भारत में इम्पोर्ट करना भी मुश्किल है। लेकिन अब भारत में एक्सप्रेसवे बनने से कई जगहों पर अमेरिकन ट्रक देखे जा रहे हैं। वहीं भारत का सबसे लग्जरी ट्रक टाटा प्राइम को माना जाता है। वीडियो पसंद आई सब्सक्राइब